हेलो गाइस, देखिए हम लोग चाय पीना है, थोड़ा चाय को दिखाइए एक बार दुकान पे। यहाँ पे जो है पब्लिक जा रही है भाई, यहाँ पे जो कि हम लोग महाकुंभ के मेले आए हुए हैं, सबको दिखाइए एक बार। सब लोग कितने मतलब खुशी माहौल से जा रहे हैं भाई। कैमरामैन फोकस करिए, थोड़ा थक चुके हैं, इधर दिखाइए यार। कैमरामैन फोकस करिए, स्टार को यार दिखाइए। चाय पीने के लिए गाइस हम रुके हैं, और जो आग वाला मैटर है वीडियो बनाएंगे पर्सनल, इस पर भी बात करेंगे। क्योंकि वहाँ पे मैटर फंस गया ज़्यादा, इसके लिए हमको बंद करना पड़ा गाइस, ठीक है, उसको बताएंगे।